सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज वाली वीडियो में हम लोग प्योर साउंड सुनाने वाले अपनी स्टैंडर्ड का, जो हम लोगों ने इसका एल बैंड पाइप लगाया है ना, एल बैंड पाइप लॉन्ग पंजाब। और ये वाला एल बैंड पाइप जैसे आपको पता है, अगर आप लोग इंस्टॉलेशन का वीडियो देखे हैं, कंप्लीट ये वाली फ्री फ्लो है और आवाज़ बहुत ज़्यादा लाउड हो गया। तो भाई वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ कि आवाज़ आप लोगों को कैसा लगा। पूरा हम लोगों ने शूट किया है, वो भी फ्री फ्लो। हमारा जो बैंड है उसका प्रॉपर प्योर साउंड आप लोगों को सुनाएंगे आज वाली वीडियो में। तो उतना मोटो व्लॉग नहीं हुआ है, सिर्फ पटाखे एंड क्रैकर्स एंड साउंड। तो चलो वीडियो आप लोग अब स्टार्ट कर लो, और मतलब वीडियो अब स्टार्ट होगा, आप लोग अब देखो। भैया ये है आवाज़, इसमें फ्री फ्लो एल बैंड पाइप हम लोगों ने लगाया और लॉन्ग पंजाब तो हमारा था ही। तो आप अभी आप देख रहे हो किस हद तक लाउड एग्जॉस्ट इसका साउंड करने लगा है। बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लाउड होता है ना, वैसा साउंड करने लगा है भाई। और मतलब आवाज़ एक टाइम के लिए तो अच्छा लग रहा है, लेकिन जैसे कि अभी देखो हाई गियर्स पे भी चलाएंगे तो अच्छा लग रहा है, लेकिन वही हल्का सा आरपीएम बढ़ेगा बैक फायर तो तगड़ा मारती ही थी। और ये वाला जो बैक फायर है ये पहले से और हेवी आ रहा है। हेवी इन द सेंस अच्छा खासा भारी राउंड, मतलब कि समझो बहुत भारीपन में आ रहा है। पहले थोड़ा सा पतला आता था, लेकिन अभी थोड़ा सा लाउड ज़्यादा आ रहा है यार, एक्सट्रीम लाउड है। और आज सोच रहे हैं प्योर साउंड आप लोग को दे कि बस बाइक मोटो व्लॉग में किस तरह से साउंड करती है। पता नहीं इतना विंड ब्लास्ट क्यों आ रहा है। वाइज़र लगाते हैं, वाइज़र भी अपना थोड़ा सा ख़राब हो चुका है, पूरा स्क्रैच। चलो अच्छा खासा लाउड हो रहा है भाई, अच्छा खासा, बहुत ज़्यादा लाउड हो गया है। और इस एग्जॉस्ट मोड में चलान तो पक्का ही है। ये जो प्रॉप्स एंड क्रैक्स भाई साहब, इस वाले एग्जॉस्ट मोड को अगर समझो मैं घर से बाहर निकलता हूँ ना, अब मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ से अगर बाहर निकलता हूँ तो डेफिनेटली भाई चलान तो पड़ेगा मेरे को एक्सट्रीम लाउडनेस का, क्योंकि लाउडनेस बहुत ज़्यादा हो गया है। थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का। मतलब समझो सी बैंड पाइप को कमी पूरा कर सकता है, लेकिन सी बैंड पाइप तो और ज़्यादा लाउड है। तो फ्री फ्लो एल बैंड पाइप भी इतना ज़्यादा तबाही मचा रहा है भाई। आवाज़ सुन रहे हो आप लोग यार, क्या तगड़ा साउंड आ रहा है। और थोड़ा सा लग रहा है आवाज़ कि फट जा रहा है, क्योंकि लेकिन ये जो आ रहा है ना, देखो अभी गियर कम करते हैं और करते हैं कम। बूम बाम होते रहेगा। बाकी पहले से बहुत ज़्यादा लाउड हो गया है, नो डाउट भाई, पहले से एक्सट्रीम लाउड हो गया। और इतना ज़्यादा, मतलब कि समझो बैंड पाइप इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है ना कि एक चुन्नी दे चुका है हम लोग को कंप्लीट। यहाँ पे देख रहे हो
बस ज़्यादा नहीं, कुछ पॉइंट सेकेंड्स के लिए हार्ड टच हुआ था एंड उसके बाद ये आ चुका है यहाँ पे कंप्लीट। और अब देखो कब तक ये ठीक होगा, पर ज़्यादा दिक्कत नहीं क्योंकि पकड़ने में कोई दिक्कत नहीं हो रहा, साइड में हुआ है नीचे में। चलो तो इतना ज़्यादा लाउड हो गया है ना भाई, इतनी ज़्यादा। अब पीछे कैब बैठा हुआ, पूछेंगे उसका क्या दिक्कत तो नहीं हो रहा, क्योंकि लाउडनेस एक्सट्रीम है और एक्सट्रीम लाउड में तो आपको पता है क्या होता है। जो पीछे बैठते हैं बस गाय वाय से बचना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग साउंड देखकर ना थोड़ा डर जाते हैं या कुछ ऐसा बिहेवियर इनका रहता है ना, उसके बाद डायरेक्ट वो हिट कर देते हैं भाई। तो थोड़ा आराम से चलाना पड़ रहा है मुझे इतना लाउडनेस होने के बाद। बाकी कैफ मज़ा आ रहा है पीछे, अच्छा खासा एक धूमधाम हो रहा है, तो सर दर्द होने की आशंका है। आशंका कि सर दर्द हो रही है, हल्का हल्का तो लग रहा है, लाउड बहुत ज़्यादा है पता है। बहुत ज़्यादा। अब भगा नहीं रहे ना, देखो भगाने पे ऐसा फट रहा है। अब स्लो कर रहे हैं तो पटाखा। डुम डुम बुम बुम। नहीं, हम गलत बोल दिए थे, आशंका ने आशंका होता है। तो हिंदी गलत बोल रहे हो तुम भाई साहब। बहुत ज़्यादा लाउड हो जा रहा है भाई, बहुत ज़्यादा। नॉन स्टॉप। कुछ ज़्यादा ही बूम बम नहीं हो गया? कुछ ज़्यादा ही बूम बम। बहुत ज़्यादा। तो भाई एक्सट्रीम लाउड हो चुका है अपना भाई ये वाली बोल्ट। और अभी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ, आज के वीडियो में हमने सोचा आपको थोड़ा सा प्योर साउंड दे इस वाली बाइक का, कि क्या प्योर साउंड आ रहा है। मार्केट में तो भाई देखो ऐसा नहीं चला रहे, मार्केट में बहुत स्लो चल रहे हैं, क्योंकि मार्केट में अगर लाउडनेस क्रिएट किए और गलती से कोई पुलिस वाले ने देख के चलान किया, बाइक जब्त भी हो सकती है, सीज हो जाएगी बाइक मार्केट पे। लेकिन खैर वैसे नौबत नहीं आएगा, क्योंकि मार्केट में हम लोग उतना अब्यूज़ नहीं कर रहे हैं। मार्केट में बहुत धीमा चलते हैं, जस्ट ऐसे चलते हैं या तो हाई गियर करके। देखो साउंड कंप्लीट ज़ीरो हो गया, और मार्केट में हम लोग स्लो चल रहे हैं क्योंकि लाउडनेस थोड़ा सा थ्रॉटल ले रहे, बहुत ज़्यादा लाउड हो जा रहा है। खैर एनीवेज आप लोगों को मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप लोग बहुत ज़्यादा लाउड चलाते हो भाई, सिटी में मत यूज़ करो। सिटी पुलिस रॉयल इनफील्ड छोड़ेगी नहीं। और ऐसे तो हमारा बाइक बहुत ज़्यादा लाउड हो चुका है। सी बेंड पाइप नहीं, एल बेंड पाइप ही लगाया हम लोगों ने, लेकिन जो एल बेंड पाइप हम लोगों ने लगाया वो फ्री फ्लो था पूरा, कहीं पे उसके जाली या रिपीट कहीं पे नहीं है, और आवाज़ बहुत ज़्यादा लाउड हो गया। तो चलो होपफुली आपको प्योर साउंड पसंद आया होगा। अगर पसंद आया भाई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाकी कमेंट सेक्शन में बताओ हमें और क्या क्या इस पे वीडियो लाना चाहिए, इस वाली एल बेंड पाइप पे जो कि फ्री फ्लो है, हमारा लॉन्ग पंजाब जो लगा हुआ है। सब कुछ हम लोग करेंगे आप लोग के लिए भाई। एग्जॉस्ट कंप्लीट फ्री फ्लो आप लोग के लिए करवाएं, बेंड आप लोग के लिए चेंज करवाएं, कि कुछ ना कुछ कंटेंट देते रहे आप लोगों को, जो आप लोगों को भी पसंद आया और मुझे भी पसंद आया आपका रिस्पॉन्स देख के। चलो वीडियो एंड करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग, राइड हार्ड, राइड सेफ, स्टे सेफ। और हाँ, इसका पटाखा सुनते हुए जाओ। चलो चलो भाई, मिलते हैं आपसे, बाय बाय।